खांसी, दमा का रोग बहुत होता है आजकल। दमा के लिए क्या करें हम? 100 ग्राम सूखा अनारदाना ले लेंगे, 50 ग्राम सौंठ लेंगे, 50 ग्राम काली मिर्च लेंगे, 50 ग्राम पीपल, 50 ग्राम दालचीनी, 50 ग्राम तेज़पात लेंगे और 50 ग्राम लेंगे आप इलायची। सबको कूट पीस कर पाउडर बना लेंगे। उसके बराबर समभाग खांड मिला लेंगे और आप दिन में दो बार 2-3 ग्राम मधु के साथ चटा देंगे। आप देखेंगे कुछ ही दिन में आपका अस्थमा, खांसी, जुकाम, हृदय शूल सब में अद्भुत लाभ मिलेगा। धन्यवाद।